ट्रैक्टर तो यही नहीं। पीछे सीधा रखी काबू का एक एक करके दो सिकोला पांच ना छुटे नहीं गंढू छो पक्या देखने भले ठीक मशीन के दे तौर के नहीं फिर अगन
मशीन बह गई है।
नाही खा बऱ्याच जणांना हा पुन्हा आलं
आहे पैसा का नाही पट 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 पटिया मेरे पड़ी जाओ चलिए चलिए तो जान खा वो चैन
कोई जबरदस्ती आई थी वो लाया लो जस्ता यार मैं